अगर आप परेशान हैं पुरानी खांसी से तो ये खांसी के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट है LU6। अब ये कहाँ मिलेगा? ये आपको मिलेगा आपके इंडेक्स फिंगर पर टुवर्ड्स थंब, बिल्कुल टॉप पर। मैं आपको ये एक्यूप्रेशर पॉइंट लगा करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है एक्यूप्रेशर पॉइंट LU6। इसको पर आप सॉफ्ट और डीप प्रेशर दीजिए तो आपकी खांसी कितनी भी पुरानी हो वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। दूसरी चीज, फिर भी अगर आपको दिक्कत होती है तब आप 2 चुटकी हल्दी और 1 चुटकी चीनी ले लीजिए और ऊपर से गर्म पानी पी लीजिए। कितनी भी पुरानी और कैसी भी खांसी हो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी 2 से 3 दिन में ही। ऐसे ही हेल्थ टिप्स जानने के लिए मेरी वीडियो को कीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।